ਉਹਦੇ ਵੀ ਰੰਧਾਵਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਚੋਂ ਨਾ 13 ਚੋਂ ਨਾ ਡੁੱਲਿਆ ਮੈਂ 12 ਚੋਂ ਹੈ ਕੌਣ ਆ ਉਹਦੇ ਵੀ ਰੰਧਾਵਾ ਮੈਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਭੀਖਸ਼ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵੀ ਰੰਧਾਵਾ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਇੱਕ ਹਲਕੇ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵੋਟਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹਲਕੇ ਦਾ ਜਿੱਤਿਆ ਹੋਇਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਆ ਤੇ ਵੋਟਾਂ ਨਾਲ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਮੰਗਾਂ ਬਈ ਮਰਦਾਂ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਗਰਦਨੀ ਐਵੇਂ ਠਾਈ ਗਈ ਵੀ ਲਾਲਾ ਲਾਲਾ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਕਰਾਤੀ ਤੇ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਥੱਲੇ ਉਤਰ ਜਾਈਏ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਸਿਰ ਪਾੜ ਪਾੜ ਕੇ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਜੋੜਨਗੇ ਉਹਦੇ ਵੀ ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਕੀਤੀ ਹੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਸਟਾਰ 'ਚ ਨਾ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾ ਅੱਜ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾ ਕੱਲ ਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਪਾਵਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਹੁੱਕ 'ਚ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਵੀ ਰੰਧਾਵਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੋਰਚਾ ਹੀ ਖੋਲਤਾ ਉਹ ਫਿਰ ਮੋਰਚਾ ਸਾਡਾ ਕਾਹਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਲੇ ਰਾਜੀਨਾਮਾ ਹੀ ਕਰ ਲਿਆ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਧੱਕਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਹੋਇਆ ਵੀ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਕਹੂੰਗਾ ਵੀ ਪਰਿਵਾਰਵਾਦ 'ਚ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਹੀ ਸਿਆਸੀ ਮਰਡਰ ਹੋਇਆ ਨਾ ਜੇ ਉਹ ਰੰਧਾਵਾ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਲੜਾਈ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਫਿਰ ਬੋਲਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਲੋਕਤੰਤਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਬੋਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕ੍ਰਾਸ ਪਰਚਾ ਹੋਇਆ ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਖਾਨਾ ਪੂਰਤੀ ਹੋਈ ਆ ਉਹ ਪਰਚਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰਚਾ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਦੂਜੇ 'ਤੇ ਬਣਦੀਆਂ ਧਰਾਵਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਜਿਹੜਾ ਕੀ ਨਾਂ ਉਹਦਾ ਉਦੇ ਵੀਰ ਰੰਧਾਵਾ ਉਦੇ ਵੀਰ ਰੰਧਾਵਾ ਨੇ ਗੁੰਡਾਗਰਦੀ ਕੀਤੀ ਹੋਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਸਟਾਰ 'ਚ ਬਾਥਰੂਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਭਰਾ ਸਾਡਾ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਸੱਟਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਸੱਟਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਪਰਚਾ ਚੱਕ ਕੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ 'ਤੇ ਕਰਤਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਤੇ ਬਣਦਾ ਸੀ ਉਹ ਹਜੇ ਤੱਕ ਕੱਟਿਆ ਨਹੀਂ ਪਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਸਾਰੀ ਅਸੀਂ ਆਪਦਾ ਹਾਵ ਭਾਵ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਮਾਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਜੇ ਜਲਦੀ ਜਿਹੜਾ ਅਗਲੀ ਬਣਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਆ ਉਹਦੇ ਵੀਰ 'ਤੇ ਹੋਊਗੀ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਬਣਦਾ ਹੱਕ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਦਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਹੱਕ ਦਵਾ ਕੇ ਰਹਾਂਗੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਲੜਨਾ ਖੜਨਾ ਮਰਨਾ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਨਾ ਪੈ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨੌਜਵਾਨ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਹਟਾਂਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਆਈ ਨੋ ਵੀ ਮੈਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਸਾਡਾ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਸਮਾਗਮ ਹੁੰਦਾ ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸਮਾਰੋਹ ਸੰਭਾਲ ਸਮਾਰੋਹ ਸੀਗਾ ਉਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆਪਦਾ ਚਲੋ ਬਣਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣਿਆ ਮੈਂ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਹੋਰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਹਲਕਾ ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਤੋਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰ 73 ਸਭ ਟੌਪ ਲੀਡਰ ਉੱਥੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਦੇ ਆ ਸਰਪੰਚੀ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪੈਂਦੀਆਂ MLA ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪੈਂਦੀਆਂ ਅਤੇ MP ਦੀਆਂ ਵੋਟਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪੈਂਦੀਆਂ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ ਸੀ ਯੂਥ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਇਹ 30 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ 30 ਦਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਮ ਜ਼ਿਮੀਂਦਾਰ ਦਾ ਪੁੱਤ ਮੇਰਾ ਬਾਪ ਇੱਕ ਜਨਾਬ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਪੰਚਾਇਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ ਮੈਂ ਆਮ ਨੌਜਵਾਨ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਹਰਾਇਆ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਭੀਖਸ਼ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਾਡੇ ਉਹ ਇੰਚਾਰਜ ਸਾਹਿਬ ਆ ਚਲੋ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਅਜੇ ਚਕਾਰਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਿਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਲ ਚਲਾਉਂਦਾ ਨਹੀਂ ਮੇਲ ਦੇਖੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਸਪੈਂਡ ਲੈਟਰ ਆਇਆ ਵਿਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਟਰ ਹੈ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਦਾ ਤਾਂ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ 'ਤੇ ਕੱਢਿਆ ਵਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਸਹਿਜਪਾਲ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀਡੀਓ ਤੁਸੀਂ ਬੇਟੇ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਪਾਈ ਹੈ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਸਪੈਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀਡੀਓ ਪਾਉਣ ਦੇ ਕਰਕੇ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਪਾਉਂਦਾ 18-19 ਘੰਟਿਆਂ ਬਾਅਦ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਫੋਨ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਦੋਂ ਵੀਡੀਓ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵਾਇਰਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ 2-4 ਚੈਨਲ ਉਹਨੂੰ ਚਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਉਹਨੂੰ ਜਦੋਂ ਚੈਨਲ ਦਿੰਦੇ ਆ ਚਲਾ ਵੀਡੀਓ ਹੁੰਦੀ ਆ ਵਾਇਰਲ ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਦੀ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਤੀ ਸੀ ਬੁਲੰਦ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਚਲੋ ਵਾਇਰਲ ਹੋਈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਾਡੇ ਇੰਚਾਰਜ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੀ ਫੋਨ ਆਇਆ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੇ ਫੋਨ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਏ ਵੀ ਤੂੰ ਯਾਰ ਬੱਚਾ ਹਜੇ ਤੇਰਾ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਤੂੰ ਕਰੀਅਰ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਵੀਡੀਓ ਡਿਲੀਟ ਮਾਰ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਵੇਂ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਵੀ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਆ ਮੈਂ ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਨਲੂਏ ਦੀ ਧਰਤੀ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਨਮ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਏਰੀਏ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਜਿੱਥੋਂ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਜੰਮਦਾ ਕੋਈ ਹਲਕਾ ਜਲਾਲਾਬਾਦ ਚੜ੍ਹਦਾ ਹੀ ਜੰਮਦਾ ਕੋਈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਡਿਲੀਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਮੈਨੂੰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਮਝਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਤੂੰ ਭਾਈ ਮਾਫੀ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਪਾ ਦੇ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲਾ ਵੀਡੀਓ ਪਾ ਕੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਕੋਈ ਵਲੋਗਰ ਨਹੀਂ ਹਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਲੋਗ ਪਾ ਦਿਆਂ ਅੱਜ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਵਲੋਗਰ ਆ ਚਲੋ ਸਾਰੇ ਮਾੜੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਵੀ ਤੂੰ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਲਾ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਂ ਅੱਜ ਅਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਅਤੇ ਨਾ ਮੈਂ ਪਾਵਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਹੁੱਕ 'ਚ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਵੀ ਰੰਧਾਵਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੋਰਚਾ ਹੀ ਖੋਲਤਾ ਉਹ ਫਿਰ ਮੋਰਚਾ ਸਾਡਾ ਕਾਹਦਾ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਵਿਚਾਲੇ ਰਾਜੀਨਾਮਾ ਹੀ ਕਰ ਲਿਆ ਬਿਲਕੁਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਤੇ ਮਤਲਬ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਰੰਧਾਵਾ ਤੋਂ ਉਦੇ ਵੀ ਰੰਧਾਵਾ ਤੋਂ
तो मैं तो यह दस देना चाहना भी उदय वीर रंधावा तो साढ़े यूथ कांग्रेस का मैंबर भी नहीं, उहदे कोले मैंबरशिप भी है नहीं, वो एक हल्के का प्रधान भी नहीं, एक वोटर भी नहीं। तो मैं तो दस देना चाहना भी मैं हल्के का जितया होया प्रधान हाँ, तो वोटों नाल जित के आया, तो मैं माफ़ी उन्होंने तो क्यों मंगा बई। ठीक है वड्डे लीडर, चलो उहदा बेटा वड्डे लीडर का, मेरा रौला उदय वीर रंधावे नाल अज तो हुण परसनल हो चुकिया, तो कोई गल नहीं तुन के खड़े हाँ, मर्दां वाला काम किया, असीं वो गर्द नहीं एवें उठाई कि भी लाला लाला फेसबुक पर कराती, तो उदू बाद असीं थले उतर जाइए। तुहाडे सामने आ जी, तुहाडे सामने आ, उदाहरण सामने आ चुकी है। चलो मेरा तो जो फैसला आया आपां तां आपदी झोली अड़ के झोली दे विच पवा लिया भी असीं करदे हां जी, शुक्रिया। हुण सहजपाल उत्थों हलका तो जित गया, हुण मैनू ये कहना हो रहा भी भाई तू हलका जिहड़ा उत्थों हरिया, मैं तो वोटां नाल जित के आया। नंबर दो ते भी कहानी यह है भी परिवारवाद तो होया ही है ना। हाँ मेरा जे परसनल कोई रौला हुंदा उदे वीर रंधावा नाल, जां मैं कोई उहदे नाल करदा हुंदा कोई वधीकी, जां उदे वीर रंधावा हुंदा मेरी यूथ कांग्रेस का मैंबर, फिर साढ़े ते कार्रवाई हुंदी, मैं इस चीज़ ते मतलब अगे नहीं आना सी। पर रौला यह है भी उदे वीर रंधावा है कि ना, तिना चो ना तेरह चो ना डुल्या मैं बेरह चो, है कौन उदे वीर रंधावा? सिर्फ मेरा यही कसूर है भी मैं काम परिवार से जन्म लिया, मेरा बाप एक काम जिमीदार है, मेरा एक कसूर है फिर ये, क्योंकि असी तो राहुल गांधी जी की सोचते अच्छा पहरा देना, उन्होंने कहा भी हक सच की लड़ाई लड़नी है जड़ा मर्जी हो, इंसानियत के नाते तुसी सेवा करो। उन्होंने अपनी भारत जोड़ो यात्रा कढ़ी है, उन्होंने कहा भी जोड़ो जोड़ो भारत जोड़ो। तो हुण मैं पूछना चाहुंदा साढ़े आ कुछ भरावां तो जिन्होंने वड्डे लीडरां नूं खुश करन वास्ते मैनू ठोकिया, मेरा सियासी मर्डर किया मेरा, तो मैं इन्हां नूं पूछना चाहुंदा भी हुण लीडरां दे मुंडे आ जिहड़े ये सिर पाड़ पाड़ के भारत नूं जोड़नगे, असीं तां ऐं करके लोगों को जोड़िया सीगा, हिक नाल लाया सी आपदे नाल भी असीं तुहाडे नाल मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़ के खड़े हाँ, तो अज भी खड़े रहांगे भावें जो मर्जी होई जावे। ठीक है मैं सन्मान करदा आपदे अहुदे दा, बेशक अज मैं आ लिविंग इंडिया न्यूज़ देख रहा तो मैनू साबका लिखा हुआ, मैनू पता मेरे दिल से की बीतती है, मैनू अज साबका कर दिता गया तीजे चौथे दिनों, पर रौला यह है मैं साबका तो सह लिया, पर रौला तो हुण सिस्टम का ना भी ये मतलब भी तुसीं सिर्फ आम बंदा समझ के थले सिटता, पर कोई नहीं बिल्कुल नहीं जी। तीन साल पहला मैंने पंजाब यूथ कांग्रेस ने स्पोक्सपर्सन बनाया सी, तो साड़ी अगले दिन ही मीटिंग ही सुखजिंदर रंधावा जी नाल कराई गई सी राजभवन दे विच, जिहदियां फोटोग्राफ्स मेरे कोल। पर रौला की है जदों जी चलो सिस्टम उन्होंने मतलब गुंडागर्दी की, वो लड़के ने की उहदा उदे रंधावा जदों उन्हें कारी गुंडागर्दी दी, तो फिर बई जे मैं उहदे खिलाफ़ नहीं बोलता तो फिर मैं भी गुंगा ही होया। मैं तो वो है भी जिन्हें बोलना ही बोलना, बोलना ही बोलना, मेरी आवाज़ ना अज दबे ना कल दबे ना परसों दबे ना कदे दबे, मैं तो चाहे कल नू कोई होर मुंडा भी आऊगा मैं तो बई कढूंगा पंजाब का गेड़ा। वैसे जो मैं प्रधान जित के भी आया तो मैं वड़िंग साहब ने कहा भी थोड़ा जहा चलो तुम उदा ठंडा बोलिया करो, चलो आप उस चीज़ पर वो भी दलील भी आपकी मैं चलो मनी, मैं क्या भी बोलना चाहिए क्योंकि साढ़े प्रधान साहब आ वो, पर कहानी यह है भी हूँ भी चलो जिमें उन्होंने साढ़े सीनियर आ अक्सर मेरे बॉस है तो साड़ी उवें उवें गल हुंदी रही है, पर ठीक है भी असं मनते हैं, पर रौला की है हूँ साडा रौला तो यूथ कांग्रेस का पै गया ना, वो तो वड्डी कांग्रेस वड़िंग साहब का देखो जी, वो पंजाब कांग्रेस के प्रधान आ, उन्होंने उन्होंने तो फर्ज यही है भी उन्होंने दोनों का आपसी किमें साडा सिस्टम मतलब बनता है आपसी किमें, क्योंकि उन्होंने को जिम्मेवारी वड्डी आ, वो जे किसी एक नाल खड़ते फिर तो ग्रुपबाजी होगी ना, फिर वो लीडर तो कहदा होया जिवें बाजवा साहब ने कहा फिर डी चो भर। नहीं सॉरी मैं ताड़ी छोटी जी गल कट रहा, मैनू चार दिन नहीं हुए, मैनू अज मॉर्निंग कढ़िया गया, मैं मॉर्निंग मेल देखी है तो उत्थे आया होया सीगा मतलब सस्पेंडेशन लैटर भी आपको सस्पेंड किया जाता है, हमारी मतलब जो आपने इलेक्शन जीता है उसे सस्पेंड कर दिया जाता है। तब
जो मेरा परसनल स्टैप है जी, आप राहुल गांधी जी नाल पहला भी खड़े से तो 10 साल हो गए मैंने यूथ कांग्रेस से काम करते नूं, ते मैं तो फ्यूचर च भी खड़ा रहूँगा। अहुदा कदे वड्डा नहीं हुंदा, कदे कुर्सी नाल बंदे दी पछाण नहीं बनती। वो जिवें अपना सिंह कहिंदे हुंदे आ भी इत्थे मित्रों चम दा मुल नहीं गा, कम दा मुल है। साडे नैशनल प्रैजीडेंट आए सी श्रीनिवास जी, राहुल गांधी जी ने उन्होंने सीधा कहा, उहदे भी काके कम का मुल है, चम का मुल नहीं। कुर्सी की कदर करो, कुर्सी की मैं आपकी कदर करदा जिहड़ी मेरे तो कुर्सी पिछे हो गई है, पर मैं आपका कम करके विखाऊंगा भी मैं जिउना पिया, अजे मरिया नहीं मैं, ठीक है मेरे तो कुर्सी लै ली, कोई नहीं वाधू कुर्सियां होर भी आउणगियां, एड्डी गल नहीं। पर मैं तो बई आपके सिस्टम च खड़ा, जो आपसी अंदरूनी गल है, हो सकता कोई वड्डी या छोटी कांग्रेस च हो ही जांदियां होण, क्योंकि उन्हां बारे मैं कोई परसनल टिप्पणी नहीं कर सकता। कोई गल नहीं, उन्हां दी जिहड़ी कैमरा फुटेज आ, क्योंकि हुण जदों अपना जिहड़ा केस है ये एडमिनिस्ट्रेशन कोले जा चुक्या तो देख रहे आ। मैं असी तां जिवें पहले ही कहा सीगा भी सिस्टम च जिहड़ी कारवाई होवे। हुण मैं तां एक दो चीज़ां च हैरान हाँ, 11:30 बजे सुखजिंदर सिंह रंधावा जी भी उत्थे चलो थाने पहुँचे, चलो अगलियां दा पुत्तर सी ओह पहुँच गए, उधरों साडा सिस्टम भी उत्थे पहुँच गया, तो पुलिस परचा ही नहीं कट्टी जांदी सी, पुलिस परचा ही नहीं कट्टी जांदी जी, एडा ही कुछ सका। हुण पग नूं पिया होवे जनाब जी हथ, मैं वैसे गल करनी भी पसंद नहीं करता, क्योंकि मैं खुद एक मतलब जट सिख फैमिली चो बिलोंग करता, मैं पग की गल करनी नहीं पसंद करता भी जबान चो कुछ भी एक वर्ड अद्धा घट निकले। पर मैं तो कहना चलो पैना भी नहीं चाहिए तो पिया भी नहीं, जे पिया हुंदा तां जनाब जी अज फिर माहौल होर होना सी, अज माहौल एडा खुला नहीं होना सी। हाँ गल्लां गल्लां ओह मुंडा जिन्नियां उहदे वी रंधावा जिन्नियां मर्जी बनाई जावे, गल्लां दा की है गलेल च पा के सिट्टी जाणी है। सियासी लोग सियासत कर रहे हैं तो सियासत का शिकार कौन होया? मेरा पोलीटिकल मर्डर किहदा होया? होया किसी का अस्तीफा तो चक के मैनू पहला दबाया गया भी तू वीडियो डिलीट कर, आ कर, ये कर, मतलब फिर उस तो बाद माफिया तो आ जा। उन्होंने वेख्या भी ये छोर माफ़ी भी नहीं मंगता, चलो मैं माफ़ी नहीं मंगी, वो मेरा आपका फैसला सी, मैनू किसी ने कहा नहीं भी एडा खड़ा रह, मेरे आपदे दिल के फैसले से भी मैं ना तो मंगा माफ़ी तो ना मैं पिछे हटा किसी परिवार तो, स्पष्ट जिहड़ियां गल्लां ते। पर गल की आ, तुसीं उह गल कर रहे हो दूजी, तो सियासी नुकसान तो मेरा ही होया, मैं मेरा ही सियासी मर्डर होया ना। जे और रंधावा साहब कह रहे बच्चों की लड़ाई है, तो बच्चों की लड़ाई च तुसीं दसो फिर बोलना, तो फिर यदा मतलब असं लोकतंत्र च नहीं रह रहे, कोई बंदा बोल ही नहीं सकता। सब तो पहली गल जी, हलका भी पिछे, पार्टियां भी पिछे है, गल है इंसानियत की, साडा भरा स्पष्ट गल। हाँ एरिया जलालाबाद नाल 7-8 किलोमीटर ते पिंड है, देखो बड़ा मेहनती नौजवान अच्छा इंटैलीजेंट बच्चा है, इत्थे आपदा चंडीगढ़ दे विच पढ़ रहा। पर गल तो यह है ना भी वोटर सपोर्टर तो जी एक गल्लां ही वक्खरियां है। हुण इंसानियत सब तो वड्डी, ह्यूमैनिटी वह वड्डी चीज़ है। हुण तुसीं मैनूं कह दोगे भी कल नूं कोई कांग्रेसी है, हुण मैं तो ऐ सुखजिंदर रंधावा साहब भी तो उन्हां दा बेटा भी आएं तो इस तरीके नाल कांग्रेसी सीगे, इहदा भाई जे कोई कांग्रेसी कोई विरोध करेगा तो आपां कांग्रेसी कोई गलत काम करेगा आपां उहदे विरोध च, चाहे कोई जिहड़ी मर्जी पार्टी दा होवे धक्का होगा असीं उहदे नाल खड़ांगे, पार्टियां मैटर नहीं करदियां। देखो जी मेरे एरिए मेरे एरिए भी जो होर आसे पास आए है उन्होंने गीजियां बई जी चैरी ब्लॉसम की डब्बी है, मेरे को है नहीं, अपना फैसला सी मेरा लिखती फैसला गया होया तुहाडे कैमरे च मैनू लगता आना नहीं, मेरा जिहड़ा लिखती फैसला गया होया, मैं कहा सी भी मैं इस परिवार के नाल आपां ठोके खड़े हाँ, ये मेरा आपदा लैटर गया होया ये सारा, चलो मैं पढ़ के नहीं सुना सकता, टाइम बहुत तुहाडा लगना। गल ये है भी मेरे को बई जी वो है नहीं तो मैनू की सुखजिंदर सिंह रंधावा का घर नहीं दिता सीगा, मैं राजीनामा करता कि मैनू उन्होंने टिकट नहीं कढ़नी सी, जिवें पिछली वारी आपदी भरी सी। तां जनाब जी साडे तो असी सच्चाई नाल खड़ना है, किसी वड्डे बंदे दे थले लग के असी ना राजनीति करनी है अज ते ना करनी है कल, असी आपदा बूटा। मैं तो साडे नौजवानों नूं कहना चाहुंदा, साडे यूथ कांग्रेस वालियां नूं भी यार जे आपां किसी हक सच की लड़ाई लई बोलांगे तो असी आपका अज मतलब बोलते हैं तो सानू यदा मतलब कल जो सस्पेंड ही कर देना तो फिर असी प्रधान कहते हैं। रंधावा साहब तो उपर है राहुल गांधी,
राहुल गांधी जी शाम को सारा असी कुछ सीनियर बंदे साढ़े भैन भरा बुलाए है उन्होंने इकट्ठे होकर सारा असी राहुल गांधी जी साढ़े इंचार्ज कृष्णा वाला वारू जी साढ़े प्रधान साहब श्रीनिवास बीवी जी दिल्ली सारियां असी ये प्रॉपर ट्वीट तो परसनल मेल्स के आपदे मैसेज पा रहे हैं भी एक आम जिमीदार के पुत नूं एक सियासी मतलब जिहड़ा हैगा मुंडा की आ उहदे वी रंधावा उहदी रंजिश करके उहदा सियासी कतल कीता यार मैं मैनू पत्रकार भाई साहब जां साडियां भैणां बेटियां मैनू कोई चक्कर नहीं सीगा मैनू बेशक जिहड़े मर्जी अहुदे तों लांभे कर दिंदे पर जे मैं आया हुंदा लैटर लैके सरोपा मैनू किसी ने पाया हुंदा भी आओ जी बोले सोहनिहाल ते पाता सरोपा सहजपाल जी प्रधान बन गया ਉਹ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਿਆ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਕੇ ਜਿੱਤ ਕੇ 300 ਤੇ 36 ਵੋਟਾਂ ਤੇ ਲਗਭਗ ਮੈਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਿਆ ਅੜ ਕੇ ਮੇਰਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕੋਈ ਰਾਜ਼ੀਨਾਮੇ ਵਾਲਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਰੋਬਰ ਵੋਟਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਵੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤ ਕੇ ਯਾਰ ਮੈਂ ਆਇਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਸਹੁੰ ਚੱਕੀ ਜਾਂਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣਨ ਦੀ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਦੀ ਹੱਕ ਸੱਚ ਦੀ ਆਪਣਾ ਦਾ ਜੋ ਨਾਰਾ ਸੀਗਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰਤਾ ਤੀਜੇ ਦਿਨ बिल्कुल धक्का तो जी कितें ना कितें तो छड्डो मेरे नाल तां सीधा ही धक्का होया तो होया भी मैं तो इहनूं इह कहूँगा भी परिवारवाद च ही होया बाजवा साहब का बिल्कुल सही बयान सी आपां तां बाजवा साहब के बयान नाल वैसे ही सहमत हाँ बाकी आपां तां गल इहदे च बाजवा साहब का भी यह कहना चाहुंदे उन्होंने तो दो बयान दिते सी एक डी वाला तो उदू बाद दूजा जिहड़ा तुहाडा सवाल आ उन्होंने बयान दिते सी आपां इहनां दोनों बयानों के नाल हैगे आ सहमत तो आपां तां उसे डी च भी चलांगे तो बाजवा साहब के जिहड़ा उन्होंने किया नस्ली कांग्रसियां वाली जनाब जी नसल की गल नहीं मेरी उदो वोट नहीं बनी सी जदों मैं एन एस यू आई उदू बरजिंदरा कॉलेज मैं प्रधान रहा जी बरजिंदरा कॉलेज के उदू बाद मैं आ गया अपना साढ़े यूथ कांग्रेस के विक्रमजीत चौधरी पहले प्रधान बदे उदो मैं निक्का जिहा हुंदा सीगा निक्के जिहे हुंदे तो मैं उस टाइम लोग सभा का डेलीगेट रहा लोग सभा च डेलीगेट सी फिर इलैक्शन लड़िया फिर मैं चलो बाहर जाने तो बाद फिर खुद इलैक्शन लड़ लिया प्रधान का मैनू यह सीगा भी जनरल सैकटरी नहीं मैं तो प्रधानगी का इलैक्शन लड़ना लड़िया तो जितया तो हूँ जे हजे असी भी नसली जे कांग्रसी नहीं गए तो फिर यार साडा तो कोई वो नरवैर की ना जी मैं थोनों गल दसदा नरवीर की सॉरी नरवीर का तो एक दो गल्लां होर सामने करी जांदे आ चलो जिहड़े सोशल मीडिया तो उन्हां कोले वड्डियां टीमां बैठियां है कही जांदे आ भी ये कि इहनूं किसी ने पैसे दिते है तो इहनूं मतलब नरवीर नूं बुला रहे है भी ये रंधावा साहब की करे वह मतलब अपना इनसल्ट करे जां कुछ भी उन्हां नूं भंडे पहली गल तो मैं सोशल मीडिया तो अपना सारा मीडिया बैठा सारे भैन भरावां नूं दस देना चाहुंदा नरवीर गिल बारे वो जनाब जी ये संतपाल सिंह गिल का पोतरा है ये पिंड कच्चे काले वाले तो नौजवान को 350 किला पैली है इनू की तो कोई खरीद लू की दे देंगे इनू करोड़ रुपया अगले दी दो महीनों की कमाई है कला मैं जमीनी गल कर रहा ये जमीनी पद्धर की जिमीदारे की इनू की दे देंगे इनू की खरीद लेंगे किहड़ा इनू पोलीटिकल पार्टियां वो कर लेनिया ये जवान सी इहदे कोले मौका सीगा साडे वांगू मैं असी खड़े क्यों इहदे नाल क्योंकि इहने किसे नाल राजीनामा नहीं किया उदू बाद असी स्टैंड लिया उस तो अगले दिन भी जे उन्हें स्टैंड लिया तो फिर असी भी तुन के मगर स्टैंड लवेंगे ये चीज़ हुई आ बाकी कोई किसी ने एवें कोई कही जाए भंडी जाना है जो स्पष्ट अगले तो सट्टा लगिया पी मत्था वेख लो नौजवान का ये सट्टा लगिया पे जे वो धक्का होया दूजे पासे कितने विखा दो वीर दे कोई एक अद्धी भी सट्ट लगी है तो हुण उन्हां कोले गल इको ही रह गई भी पंजाब आ पंजाब दे विच सिखिज़म आ चलो साडे असी वो तो साडा धर्म आ साडा असी सत्कार करते हैं दिलों सत्कार आ साडा पर ये चीज़ा नहीं हुई जिहड़ियां बनाई फिरदे आ उह मैं गल दसनी चाहना जी सब तो वड्डा दर्द मैनू इस चीज़ का भी जिहड़ा मेरे ते दस्तार का इल्जाम लाया जा रहा जो मेरे नाल होया मैनू उस चीज़ का दर्द तो है ही है पर एक सिखी परिवार विचों होण दे नाते मैनू इहदा दर्द उस तो भी ज़्यादा
मेरे पिता जी दस्तार बनते मेरे दादा जी दस्तार बनते सी जी तो मैं कदे नहीं सोच सकूँगा ना कदे ये चीज़ कर सकूँगा कि मैं दस्तार की बेअदबी करा। मैं थोनू ये दसना चाहना दस्तार की बेअदबी मैं नहीं की, दस्तार की बेअदबी उस शख्स ने की है, उदय वीर ने दस्तार की बेअदबी की है। गुरु साहब ने सानू दस्तार की हिफाजत करनी सिखाई है। तुसी मैनू इस गल का जवाब दिओ ते सारे लोग इस गल नू सोचन भी अगर कोई तुसी निहत्थे नू मार रहे हो कि वह आपकी हिफाजत ना करे। गुरु साहब ने दस्या भी तुसी आपकी हिफाजत करो, सिर्फ मैं आपकी हिफाजत की आ, मैं कदे सोच नहीं सकता कि मैं दस्तार की बेअदबी करूँगा। अगर लोगों नू लगता कि मैं दस्तार की बेअदबी की आ तो मैं वह कदे उसका दर्द मैनू जो मेरे नाल होया उस तो भी ज़्यादा है जी। थोनू मैं दसना चाह रहा जी ये सब इन्हों का पोलीटिकल इनफ्लूएंस होने के करके हुई है जी। बहुत वड्डी पोलीटिकल इनफ्लूएंस है इन्हों की, एक्स मिनिस्टर रहे हुए ने प्रशासन के उत्ते इन्हों का जोर चलता जी, पर मैं प्रशासन से पूर्ण उम्मीद आ, कोर्ट के उत्ते पूर्ण उम्मीद आ, कोर्ट सानू साढ़े हक दवाऊगा जी। जो ये धक्का कर रहे आदा ये बहुता चर नहीं चलना। मैं एक होर गल नाल दसनी चाह रहा जी, ये अज तक लोगों आपदे बंधुए समझते रहे, स्लेव समझते रहे। बंधुए का मतलब होंगे जी जिहड़ा कुछ मर्जी करी जाओ, वो थप्पड़ मार लो, नौकर बना लो, ये बना लो, पर लोग वो नहीं गए। हाँ जी बिल्कुल कोर्ट जावांगे जी, पहला प्रशासन से छड्या होया, प्रशासन यदा न्याय करेगा, एस एस पी साहब यदा न्याय करनगे जी। बहुत ही चंगे लेडी ने एस एस पी साहब, बहुत ही हक सच दे विच विश्वास करते ने, वो यदा न्याय करनगे। पर सारिया गलों तो अलावा जी मैं विश्वास है मैनू मेरा न्याय मिल जूगा, वो कोई वड्डी गल नहीं। सिरे तक अखीर तक आपका न्याय लैन लई लड़ाई लड़ांगे, प्रशासन से पूर्ण विश्वास है जी। रीइनवेस्टिगेशन होगी जी, मैं रीइनवेस्टिगेशन की मांग की एस एस पी साहब ने, उन्होंने अपील की है जी इस दुबारा देखा जाए। पोलीटिकल इनफ्लूएंस के चक्कर उत्ते जुल्म हो रहा, बिल्कुल जी वह भी उन्होंने देती हुई है, वो एक बहुत वड्डा प्रूफ है भी साढ़े को भी साढ़े बहुत धक्का होया जी। बाकी गल्लां इस मुद्दे ते बाद विच करांगे, मैं सिर्फ अज इस करके बोलिया। सब तो वड्डा दर्द मैनू दस्तार दा सीगा जी, भी जिहड़ा मेरे ते इल्जाम लाया जा रहा। दस्तार साडा शान है जी। अच्छा रीइनवेस्टिगेशन च जदी कोई तब्दीली नहीं आंदी तां अगला कदम की रहेगा? मैनू पूरन उम्मीद है जी रीइनवेस्टिगेशन दे विच तब्दीली आऊगी। सीसीटीवी फुटेज बहुत क्लीयरली दस रही है भी जो मेरे नाल होया ते जो साडे कोल प्रेजेंट प्रूफ आ, उहदे करके रीइनवेस्टिगेशन दे विच तब्दीली आऊगी आऊगी।